तो दोस्तों, क्या आपको पता है च्यूइंग गम 5700 साल पुरानी हो सकती है? चलो मिलकर पता करते हैं। 2019 में डेनमार्क में एक बहुत पुरानी च्यूइंग गम मिली। ये गम पेड़ की गोंद यानी बिर्च पिच से बनी थी। वैज्ञानिकों ने इस गम से डीएनए निकाला और पता चला कि ये एक जवान लड़की का था। उसके बाल, आंखें और त्वचा सब गहरे रंग के थे। इस खोज से हमें उस वक्त के लोगों के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला। जरा सोचो, 5700 साल पहले लोग क्या क्या चबाते होंगे। ये खोज इतिहास को बिल्कुल नए नजरिए से देखने का मौका देती है। यकीन नहीं हो रहा ना? ऐसे ही मजेदार तथ्यों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।